बॉटम पूरी क्लियर कर ली है, साफ़ सुथरी कर ली है। अब इसके साथ में हमने यहाँ पे देखो एकदम साफ़ सुथरी कर रखी है, कोई दिक्कत नहीं है अंदर से देख बाहर तक। और इस बुश का विशेष ध्यान रखिए, अगर ये निकल गया तो बॉटम की जो सॉकर की राड है वो लूज़ हो जाएगी। तो इस बुश का विशेष ध्यान रखना, बुश लगाना बहुत ज़रूरी है। तो उसके बाद में हम लोग लगाते हैं, फिर उसके बाद में ये लगा लेते हैं वाशर, ये प्लेन वाशर। अब इसके बाद में सील लगा लेनी है यहाँ स्टेप में, तो ये सील दोस्तों सील जा चुकी है। अब इसके ऊपर ये वाली सील लगा के और इसको बैठा देंगे, ठीक है। तो दोस्तों सील जो बैठ चुकी है पूरी तरीके से, सील बैठने के बाद हम अब इसके ऊपर लॉक लगा देते हैं, यहाँ पर सील लगा दें। ये सील बैठ चुकी है, अब सॉकर कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों और ये पंप हमने यहाँ पे पंप लगा दिया इसके ऊपर, और अब इसके ऊपर लगाएंगे सॉकर की राड। तो दोस्तों ये गैब्रियल कंपनी की मैंने सॉकर की राड ले ली है ओरिजिनल। अब इसके बाद में फिटिंग कर